जितना मासूम चेहरा है, अरे भाड़ू इसका बड़े झोपड़ी के तो नहीं मानेगा सुअर है। 350 का रिचार्ज करवा रहा हूँ मैं। उतनी खराब खोपड़ी भी है। तुझे देखने के लिए हम में क्या कमी रह गई, हमें तो बता दो क्या कह रहे हो। उतनी खराब तेरी खोपड़ी है और ये उतनी बड़ी खोपड़ी है। किन भड़वों को आजादी दिला दी।